हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो वी आर प्लेइंग पबजी मोबाइल। तो आज हम लिविक खेल रहे हैं। मेडिस्टाइन में उतरे हम। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी लूट करते हैं और फिर बंदे ढूंढते हैं और चिकन डिनर लेते हैं। पे हमें फायर की आवाज़ आती है और मैं फायर की जहाँ पे आवाज़ आती है वहाँ पे मेरा टीममेट उसे मारने जा रहा था, तो मैं उसके साथ चलता हूँ। मुझे दूर से वो थोड़ा सा नज़र आते हैं, इसलिए मैं फायर देने की कोशिश करता हूँ यहाँ से कार 98 से, लेकिन मेरे पास स्कोप नहीं था। वो पीछे भाग जाता है यहाँ से। फिर तो यहाँ पर मैंने सोचा कि मैं पुश कर देता हूँ अपने टीममेट के साथ। यहाँ पे पहले मैंने घर के अंदर चेक किया, मुझे घर के अंदर नजर आया। मुझे बाहर की तरफ से फुट स्टेप आए थे, मैं बाहर गया लेकिन वो फिर अंदर आ गया था घर के राइट की तरफ खिड़की पे। मैंने यहाँ पे इसे मार दिया और यहाँ से थोड़ी सी लूट करते हैं। यहाँ पे एक बॉट की फायर की आवाज़ आई, तो मैंने सोचा चलो इसे मैं कार 98 से मारता हूँ और मैं इसे कार 98 से हेड शॉट मारता हूँ। यहाँ पे हमें एक बंदा नज़र आया था, इसने हमारे टीममेट को नॉक कर दिया था और हमारे दो टीममेट थे वो इस वक्त ऑफलाइन हो गए थे। तो मैंने इसे थोड़ा सा स्प्रे दिया, लेकिन मेरे पास स्कोप नहीं था, इस वजह से ये नॉक नहीं हुआ। यहाँ पे साइड पे एक बॉट था, लेकिन मैंने सोचा कि चलो अपने टीममेट को पहले रिवाइव दे देते, तो मैं उसे रिवाइव देने गया था और ये बंदा मेरे ऊपर फायर कर रहा था। तो मैं भागते हुए गया गन रख के। यहाँ पे जो ही मैं ये पानी क्रॉस करने लगा तो मेरे टीममेट ऑनलाइन हो जाते और उसे मेरे नंबर 2 को रिवाइव दे देते।
यहाँ पे जो ही नंबर 2 रिवाइव होता है तो नंबर 3 नॉक होता है और मैं एकदम से M4 निकाल के इस बंदे को नॉक करता हूँ। मुझे पीछे से पड़ती है बड़ी गंदी, मेरी हेल्थ बिल्कुल कम हो जाती है और मैं एकदम से ट्री की कवर लेके हेल्थ लगाता हूँ बैंडेजेस। फिर मुझे यहाँ पे पीछे एक बॉट की आवाज़ आती है। मैं यहाँ से Kar98 से मारने की कोशिश करता हूँ लेकिन उसे पीछे से तो कोई मार देते, मेरा टीममेट उसे मार देते। फिर मैंने कहा चलो छोड़ो। फिर मैं नंबर 3 को रिवाइव देने आता और मुझे दूर से M4 से वो नॉक कर देते हैं। फिर मैं नंबर 2 को कहता हूँ मुझे रिवाइव दे, वो मुझे रिवाइव देते हैं। यहाँ पे फिर जोन आ रहा था, मैं फौरन जोन में बजा आगे मेरे पास हेल्थ थी, मैंने बूस्ट करके जोन में भाग गया। नंबर 2 और नंबर 3 अभी भी वहाँ पर, नंबर 3 अभी फिनिश हो जाएगा और नंबर 4 भी मर जाएगा। नंबर 2 बच के वापस जोन में आ जाएगा। मैं जो ही जोन में आया मैंने सोचा चलो मैं फर्स्ट एड लगा ले, तो मेरी आगे हेल्प नहीं है तो मैंने फर्स्ट एड यहाँ पे लगा ली। यहाँ पे मुझे एक बॉट का फायर की आवाज़ आई तो मैं फिर राइट की तरफ चला गया और मैंने Kar98 से पहले इसे मारने की कोशिश की लेकिन वो नहीं मारा। फिर मैंने इसे M4 से मार दिया हेडशॉट। यहाँ पे एक बॉट फायर करते हैं तो फिर मैं इसे Kar98 से मारने जा रहा था लेकिन इसे Kar98 से नहीं शॉट पड़ते तो मैं इसे फिर M4 से हेडशॉट मार देता हूँ। यहाँ पे मेरा टीममेट नॉक हो जाता है, मैं उसे मारने की कोशिश करता था लेकिन वो मेरे टीममेट को नॉक फिनिश कर देता है। इसलिए मैं उसे एकदम से M4 से मार देता हूँ और अब हम इसे लूटेंगे। इस बंदे को लूट के मैं मेडिस्टाइन की तरफ चला जाता हूँ जहाँ पे अभी 2 और बंदे रहते हैं। उन्हें मुझे पता था वो मेडिस्टाइन में होंगे क्योंकि जोन उधर ही है, तो मैं मेडिस्टाइन की तरफ चला जाता हूँ। यहाँ पे मैं बंदे ढूंढ रहा हूँ तो मुझे राइट वाले बिल्डिंग में एक बंदे का हेड नजर आया था। मैं पहले मारने की कोशिश करता हूँ लेकिन वो फिर क्राउच भी करता है तो फिर मुझे नजर नहीं आता। मैंने चलो मोली करता हूँ लेकिन मोली गलत हो गई थी गलती से, तो मैंने कहा चलो इसको रश कर देता हूँ। सोलो ही है तो मैंने रश कर दिया इसको बंदे को। पहले मुझे लगा वो नीचे आ गया यहाँ से भी मगर लेकिन वो यहाँ पे नहीं था। फिर मैंने कहा चलो ऊपर वाले पोर्शन में चलते हैं।
जो ही ऊपर गया मैंने फ्री फायर दी और यहाँ पे M249 लेके लेटे होते हैं और मैं इसे ईजी मार देता हूँ। इसका टीममेट जोन से मर जाता है। तो यहाँ पे हमारा एक ईजी चिकन डिनर